में अपन रेस्पिरेटरी सिस्टम के बारे में जानेंगे कि रेस्पिरेटरी सिस्टम होता क्या है। तो रेस्पिरेटरी सिस्टम जो होता है श्वास हम ले पाते हैं, रेस्पिरेटरी सिस्टम की वजह से सांसें चल रही है हमारी। श्वसन तंत्र क्या है भाई, हमारे शरीर का एक महत्वपूर्ण अंग होता है जो हमें सांस लेने में मदद करता है। वहीं श्वसन तंत्र जो होता है, रेस्पिरेटरी जो सिस्टम होता है, उसके मेन ऑर्गन सिस्टम होते हैं। वो किस तरह से होता है भाई, हमारे नाक, गला और श्वसन नली, फेफड़े और डायफ्राम, ये हमारे श्वसन तंत्र के मुख्य अंग होते हैं। वहीं श्वसन प्रक्रिया, ब्रीथिंग और प्रोसेस कैसी होती है, इस प्रक्रिया में हम सांस लेते हैं, ऑक्सीजन शरीर में पहुंचाते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकालते हैं और CO2 बाहर निकालते हैं, ऑक्सीजन अपने अंदर लेते हैं श्वास की प्रक्रिया के द्वारा। फिर फेफड़ों की क्या रोल रहता है भाई, हमारा जो लंग्स है उसके क्या रोल रहेंगे। फेफड़े श्वसन तंत्र के महत्वपूर्ण अंग होते हैं जो ऑक्सीजन को शरीर में पहुंचाते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड CO2 को बाहर निकालने में मदद करते हैं। वही श्वसन तंत्र से रिलेटेड कुछ समस्याएं भी हो जाती हैं, जैसे कि अस्थमा, COPD हो जाती हैं और निमोनिया जैसी समस्याएं देखने को मिलती हैं।